Bismillahirrahmanirrahim, dear students, good morning. I'm your tutor Fozia and today I'm going to teach you English for class 9th and we are going to start lesson number 5, lecture number 1, and which is about Medina Charter. And you have to come on page number 242 and you have to have a pencil in your hands and write the meaning of difficult words on the top of those words. Now, open your books and see the page number 42. Bismillahirrahmanirrahim. When Jab, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam migrated. Migrated means hijrat karna. Migrated means hijrat karna. Dear students, migrated is a verb but regular verb. ठीक है, ये जो migrated का word है, ये आपके पास verb है और ये regular verb है. Dear students, what is regular verb? A verb that takes ed at the end of for its past and past participle form. ठीक है, कि ऐसे form of verbs जिनका past and past participle बनाने के लिए ed लगता है तो आपके regular verb कहलाते हैं. You can see the example written on the board. Play, played, played. Right? These are regular verb. And irregular verb, a verb that does not follow the pattern of a regular verb. Means के irregular verbs ऐसे verbs होते हैं जो जिसका past and past participle बनाने के लिए ed नहीं लगता. Means उसके तीनों forms change होती हैं. ठीक है, you can see the example here. No, new, known. Right? Now, when the Prophet sallallahu alaihi wasallam migrated to Medina, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत की थी, this city, ये शहर, write the meaning please. This city, ये शहर, कौन सा शहर? मदीना का शहर, was inhabited. Inhabited mean रहने वाले, रिहायश पजीर. You can see the meaning written on the board. Inhabited means रिहायश पजीर. जो रिहायश पजीर थे या रहने वाले थे, what by different section, different मुख्तलिफ सेक्शन, तबकात या तबकों. यू कैन सी द मीनिंग रिटन ऑन द बोर्ड. ऑफ पीपल, लोगों. मीन्स कि ये शहर आबाद था मुख्तलिफ तबकों के लोगों से. दे वर वो थे द फेथफुल. फेथफुल मीन वफादार. यू कैन सी द मीनिंग फेथफुल, वफादार, फॉलोअर, पैरोकार ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफादार पैरोकार थे. Who had abundance. अब यहाँ पर dear students, who जो है ये आपके पास relative pronoun है. ये pronoun है लेकिन relative pronoun है. ठीक है, I have discussed these relative pronouns in my previous lectures. That was the parts of speech, right? Pronoun. Who had abundance. Abundance means छोड़ देना, तर करना, छोड़ देना. You can see the meaning written on the board. Abundance, छोड़ देना, तर कर देना. जिन्होंने छोड़ दिया था, the ties, ties mean साथ, ties mean साथ of kith and kin. Kith and kin mean करीबी रिश्तेदार. You can see the meaning written on the board. Please write the meaning on your book also. And kith and kin, करीबी रिश्तेदार. And followed him, और उनके पीछे आए. ठीक है, followed him, उनके पीछे आए. Him सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार थे, वफादार पैरोकार थे, उन्होंने अपने करीब रिश्तेदारों के ताल्लुकात को छोड़ा और नबी करीम के पीछे मदीना तशरीफ ले आए. दे वर नोन, वो जाने जाते थे. कौन लोग? वो जो फेथफुल फॉलोअर थे उनकी बात हो रही है कि दे वर नोन, वो जाने जाते थे. अब ये देखिए नोन, ये थर्ड फॉर्म है हमारी. ठीक है, इरेगुलर वर्ब्स की. ठीक है, नो, न्यू, नोन. दे वर नोन, वो जाने जाते. हु हैड, सॉरी, दे वर नोन, वो जाने जाते थे एज माजरीन और रेफ्यूजीज. ठीक है, माजरीन या रेफ्यूजीज मीन पनाह गुज़ीन, उनको कहते हैं. द न्यू कन्वर्ट्स, अब न्यू कन्वर्ट्स मीन जिन्होंने नया नया मजहब इस्लाम कबूल किया. मीन्स उससे पहले कि वो मुसलमान नहीं थे, यहूदी थे. ठीक है, बुत परस्त थे, लेकिन जो उन्होंने अपने मजहब को छोड़कर मजहब इस्लाम को कबूल किया उसको न्यू कन्वर्ट्स कहते हैं. ठीक है, द न्यू कन्वर्ट्स ऑफ मदीना, मदीना के जो नौ मुस्लिम थे, वो हैड, जो मदद कर चुके थे. पास्ट परफेक्ट टेंस यूज़ हियर. द प्रॉफिट्स, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थ्रू थिक एंड थिन. थिक एंड थिन मीन रंज और राहत. यू कैन सी द मीनिंग रिटन ऑन द बोर्ड. रंज और राहत. ठीक है, गम खुशी में जो नबी करीम की मदद कर चुके थे.
but known as Ansar ul Helper, उन्हें Ansar ul Helper कहा जाता है. The other communities, दूसरी बरादरियाँ, communities mean बरादरियाँ, living रहती थी मदीना, मदीना में were the idol worshipper. Idol worshipper mean बुत प्रस्त, ठीक है, आइडल कहते हैं बुत प्रस्त को, बुतों को, ठीक है. IDOL जी आइडल है, इसका मतलब होता है बुत, ठीक है. आइडल वॉर्शिपर बुत प्रस्त थे एंड द जूस और यहूदी थे. दूसरी बरादरियाँ जो मदीना में रहती थी वो बुत प्रस्त थी और यहूदी थी, राइट. इन ऑर्डर टू क्रिएट हारमोनी एंड कॉपरेशन, इन ऑर्डर टू क्रिएट, क्रिएट मीन कायम करना, तकलीक करना, हारमोनी हम आहंगी, हारमोनी हम आहंगी, प्लीज राइट द मीनिंग ऑफ योर बुक. एंड कॉपरेशन, ठीक है, तामन और हमांगी पैदा करने की खातर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्स्ट अबॉलिश्ड, अबॉलिश मीन खत्म करना, ठीक है, अबॉलिश मीन खत्म करना, द ट्राइबल डिस्टिंक्शन, ट्राइबल डिस्टिंक्शन मीन कबायली फर्क, ट्राइबल डिस्टिंक्शन मीन कबायली फर्क. एंड ग्रुप, और ग्रुप बनाया, द इनहेबिटेंट्स ऑफ मदीना, मदीना के रहने वालों का, अंडर वन जनरल नेम, एक नाम के साथ, अंसार और हेल्पर, इंसानों, अंसार और हेल्पर के नाम से. मीन्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमांगी और कॉपरेशन पैदा करने की खातर सबसे पहले उन्होंने क्या किया कि कबायली फर्क को ख़त्म किया और मदीना के रहने वालों को एक नाम दिया, उनका ग्रुप बनाया और उनको एक नाम दिया, और वो नाम क्या था, हेल्पर या अंसार, राइट. ही न्यू, ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न्यू, वो जानते थे दैट गुडविल, गुडविल मीन खैर सगाली, गुडविल मीन खैर सगाली, खैर सगाली. ही न्यू दैट गुड विल एंड सपोर्ट, हमायत, सपोर्ट मीन हमायत, ऑफ ऑल द सेक्शन ऑफ द पीपल वर नेसेसरी, तमाम तबकात के लोगों के लिए ज़रूरी थी, फॉर द क्रिएशन ऑफ एन इस्लामिक स्टेट, इस्लामी रियासत के क्याम के लिए. ही न्यू, ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न्यू, वो जानते थे दैट टॉलरेंस, टॉलरेंस मीन बर्दाश्त या रवादारी, यू कैन सी द मीनिंग रिटन ऑन द बोर्ड, रवादारी या बर्दाश्त, वो नेसेसरी, ज़रूरी था. When different communities, जब मुख्तलिफ बरादरियाँ lived together, इकट्ठी रही. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि बर्दाश्त या रवादारी बहुत ज़रूरी है, जब मुख्तलिफ कबीले, मुख्तलिफ बरादरियाँ इकट्ठी रहें तो उसके लिए बर्दाश्त और रवादारी ज़रूरी है. With these objectives in mind, with these objectives mean इन मकासद को, इन बातों को जहन में रखते हुए, द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ड्राफ्ट, ड्राफ्ट मीन तैयार करना या तश्कील देना, तैयार करना या तश्कील देना, यू कैन सी द मीनिंग रिटन ऑन द बोर्ड. एंड ड्राफ्ट अ चार्टर, इन बातों को, इन मकासद को जहन में रखते हुए नबी करीम ने एक मुहिदा तश्कील दिया, विच इज़ जनरली नोन एज द मदीना चार्टर, जिसको आमतौर पर मिसाख मदीना कहते हैं, राइट. इंशाल्लाह, थैंक यू सो मच, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, थैंक यू सो मच, अल्लाह ब्लेस यू.